सो हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो कैसा आप सब। तो फ्रेंड, अगर आपके कार के अंदर कुछ इस तरीके का इशू आ रहा है कि आप जब अपनी व्हीकल का ब्रेक अप्लाई कर रहे हो, जब कार का ब्रेक अप्लाई कर रहे हो, तो कहीं ना कहीं आपको नॉइज देखने को मिल रही है। तो आखिर ये किस वजह से हो रहा है, ये सारी चीजें इस वीडियो के अंदर मैं डिस्कस करने वाला हूँ कि आखिर ये आपके व्हीकल के अंदर प्रॉब्लम क्या है, किस वजह से आपको ये नॉइज देखने को मिल रही है और आप इस चीज को किस तरह से सही कर सकते हैं, वो भी इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाला हूं। तो फ्रेंड, रिक्वेस्ट करूंगा ये वीडियो स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखना, जिससे आपको सारी इन्फॉर्मेशन अच्छे से मिल सके। सो फ्रेंड, मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट अमान। बिना टाइम वेस्ट करके आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, कभी भी अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आप अपनी व्हीकल का, आपके कार का जो ब्रेक अप्लाई कर रहे हो, तो कुछ आपको एबनॉर्मल नॉइसेस देखने को मिल रही है, तो इसका सबसे बड़ा एक पहला जो रीजन है वो हो सकता है आपके व्हीकल का ब्रेक पैड। फ्रेंड, अगर आपकी कार के ब्रेक पैड कहीं ना कहीं अगर खराब हो जाए तो उस कंडीशन में आपको काफी नॉइसेस देखने को मिलती है। अगर वो अनइवन घिस जाए तो कई बार उस रीजन से भी आपकी कार, जब आप ब्रेक अप्लाई करते हो तो अनइवन या फिर एबनॉर्मल नॉइसेस आपको देखने को मिलती है। तो ये भी एक रीजन होता है। फ्रेंड, अगर आपको नॉइज देखने को मिल रही है ब्रेक अप्लाई करने पर, तो आप अपने कार के ब्रेक पैड चेक करो कि उसकी कंडीशन क्या है। अगर कहीं ना कहीं उसकी कंडीशन खराब है तो देन आपको वो रिप्लेस करना पड़ेगा और आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएंगी। इसके बाद एक नेक्स्ट इशू होता है जो कि होता है आपके व्हीकल के कैलिपर का। फ्रेंड, कैलिपर के अंदर अगर कहीं ना कहीं इशू रहेगा, कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम रहेगी, या फिर अगर कैलिपर प्रॉपर्ली वर्क ना कर पाए, तो उस कंडीशन में भी क्या होता है, जब आप व्हीकल का ब्रेक अप्लाई करोगे तो नॉइस आपको देखने को मिलेंगी। तो आपको ये भी चेक करना है कि आपकी कार का जो कैलिपर है उसकी कंडीशन कैसी है और आपके ब्रेक पैड की कंडीशन कैसी है। ये सारी चीजें आप चेक करते हो तो आपकी जो प्रॉब्लम है नॉइस की, ब्रेक अप्लाई करने पर वो सारी रिमूव हो जाएंगी। इसके बाद थर्ड एक इशू होता है आपके डिस्क के ऊपर लाइनिंग का आना। फ्रेंड, आपने बहुत से टाइम देखे होंगे आपकी जो डिस्क होती है, जो रोटर होता है, उसके ऊपर कई बार डीप लाइनिंग आ जाती है। इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो भी बनाया हूँ, जो डीप ग्रूव्स आ जाते हैं उसके लिए आपको क्या करना है। तो अगर ऐसी कुछ ज्यादा लाइनिंग आपको देखने को मिलती है डिस्क के ऊपर, तो फ्रेंड उस कंडीशन में भी आपके ब्रेक जो है वो नॉइस करना शुरू कर देते हैं। तो कहीं ना कहीं अगर उसमें लाइनिंग रहेंगी तो प्रॉपर कांटेक्ट नहीं होगा आपके ब्रेक पैड और आपके डिस्क का, उस कंडीशन में भी नॉइस क्रिएट होती है। जब आप ब्रेक अप्लाई करोगे तो आपको या तो पल्सेशन भी उसके अंदर देखने को मिलेगा, प्रॉपर्ली ब्रेकिंग नहीं होगी, और ब्रेक अप्लाई करने पर आपको नॉइज भी देखने को वहां मिल सकती है। तो आप ये भी चेक करो आपके जो डिस्क ब्रेक है, जो रोटर है, उसके ऊपर काफी डीप लाइनिंग तो नहीं आ गई है। अगर लाइनिंग आ गई है तो आप किसी भी वर्कशॉप पर विजिट कर सकते हो, वहां ब्रेक डिस्क स्कीमिंग होता है, वो आप करवा सकते हो। सारी सरफेस स्मूथ हो जाती है और आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएंगी। इसके बाद एक नेक्स्ट रीजन होता है लुब्रिकेशन का। फ्रेंड, कई बार क्या होता है, हम व्हीकल सिर्फ चलाते ही रहते हैं, हमारे जो कैलिपर है उसके अंदर प्रॉपर लुब्रिकेशन नहीं होता है। कई बार क्या होता है, जो कैलिपर पिंस होती है उसके अंदर प्रॉपर ग्रीसिंग नहीं होती है, या फिर हमारी जो व्हीकल का कैलिपर होता है उसके अंदर एक पिस्टन लगा हुआ होता है, उसके अंदर कई बार लुब्रिकेशन नहीं होता है, तो वो काफी ज्यादा जाम हो जाता है। तो उस कंडीशन में भी क्या होता है, आप जब व्हीकल का ब्रेक अप्लाई करोगे तो नॉइसेस आपको वहां पे देखने को मिल जाती है। और अगर लुब्रिकेशन प्रॉपर नहीं रहेगा तो कैलिपर जो है वो कहीं ना कहीं नॉइस क्रिएट करना शुरू कर देगा। तो ये भी एक रीजन होता है, अगर प्रॉपर अगर उसके अंदर ग्रीसिंग नहीं है या फिर लुब्रिकेशन नहीं है तो उस कंडीशन में भी नॉइसेस क्रिएट होती है। तो ये चीज आप चेक करो, या किसी से भी आप करवा सकते हो, या फिर उसे प्रॉपर लुब्रिकेट आप करवा सकते हो। आपको डिस्क के ऊपर कभी भी कोई लुब्रिकेशन अप्लाई नहीं करना है। जो कैलिपर होती है उसके जो पिंस होते हैं वहां पे आप ग्रीस व्रीस अप्लाई कर सकते हो और आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएंगी। और फ्रेंड, एक रीजन ये भी होता है, आपकी जो डिस्क है उसमें कई बार पत्थर जो होते हैं, छोटे मोटे पत्थर होते हैं, कई गिट्टी होती है, ये सारी चीजें कहीं ना कहीं जाके फंस जाती है। उस कंडीशन में क्या होता है, जब आप ब्रेक अप्लाई करते हो तो वहां आपको नॉइज देखने को मिलती है और हमें ये लगता है कि कोई मेजर इशू हमारे ब्रेकिंग सिस्टम के अंदर आ गया है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो एक बार आप किसी से ये चेक करवा सकते हो, कहीं कोई पत्थर वत्थर तो उसके अंदर नहीं फंस गए हैं, उस वजह से भी क्या होता है, नॉइज क्रिएट होती है। कई बार क्या होता है, ये चीज मॉइस्चर की वजह से भी होती है। अगर आपने देखे होंगे फ्रेंड, कई बार हमारे कार के डिस्क पर अगर पानी वानी पड़ जाता है तो एक मॉइस्चर क्रिएट हो जाती है, एक रस्ट आपको देखने को मिलती है। वो तो रिमूव हो जाती है, लेकिन कई बार उस वजह से भी नॉइस हमें देखने को मिलती है। अगर ज्यादा ही मॉइस्चर का मौसम है तो कई बार क्या होता है, वो डिस्क के ऊपर हमें थोड़ी रस्टिंग देखने को मिलती है। तो वो रस्टिंग के वजह से, उस मॉइस्चर की वजह से भी कई बार हमें नॉइस देखने को मिलती है। तो कुछ किलोमीटर तक आप अपनी व्हीकल ड्राइव करोगे तो वो प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएंगी। तो उस वजह से भी एक रीजन होता है नॉइस क्रिएट होने का। इसके बाद एक नेक्स्ट और लास्ट एक रीजन होता है, आपकी जो डिस्क होती है, फिर डिस्क ब्रेक जो होती है उसके पीछे में एक बैकिंग प्लेट होती है जो कि आपके एक प्रोटेक्शन के लिए लगी होती है। कई बार क्या होता है, वो प्लेट और डिस्क के बीच में भी कई बार पत्थर फंस जाते हैं, या फिर जो बैकिंग प्लेट जो होती है वो आपके डिस्क पे कहीं ना कहीं टकराती है। तो ये टकराने की वजह से भी नॉइस आपको देखने को वहां पे मिल जाती है। तो ये भी आप चेक करो कि जो बैकिंग प्लेट है वो कहीं आपके डिस्क पे तो नहीं टकरा रही है, या फिर वो दोनों के बीच में कहीं कंकर पत्थर तो नहीं आ गए, तो उस रीजन से भी नॉइस क्रिएट
होती है। तो फ्रेंड अगर ब्रेक में नॉइस आ रही है तो यही कुछ मोस्ट कॉमन रीजन होते हैं। ये सारे पॉइंट वाइज अगर आप अपने व्हीकल के अंदर डायग्नोस करा लेते हो, चेक करवा लेते हो, तो जो नॉइस की आपके व्हीकल के अंदर प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएंगी और आपको कोई भी नॉइस से रिलेटेड इशू नहीं आने वाला है। तो फ्रेंड अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपके कोई भी डाउट रह जाते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं जल्द से जल्द आपको रिप्लाई देता हूँ। सो फ्रेंड आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।